न्यूजीलैंड की सरकार प्रवासियों को पक्का करेगी, जिसका फायदा वड्डी गिणती च पंजाबियों भी होगा। 1,65,000 प्रवासियों को पक्का करने की योजना बनाई गई है, पर इस दे लई कुछ शर्तां भी रखी गई ने। पूरी रिपोर्ट। न्यूजीलैंड कोरोना महामारी दौरान रिहायशी अर्जियां दी प्रक्रिया दे विच देरी दे बाद हुनरमंद विदेशी कर्मचारियों दे पलायन दी धमकी मगरों 1,65,000 प्रवासियों नूं इकलौता रिहायशी वीज़ा दी पेशकश करेगा। इमीग्रेशन मंत्री क्रिस फावोई ने वीरवार नूं वेलिंगटन च एक बयान दे विच कहा है, असीं अपने प्रवासी परिवारां दे लई अगे वधण दा रस्ता प्रदान करदे हां जो कोविड-19 करके लंबे समय तो रुके हुए हैं, जदों कि निश्चित रूप दे विच उन्हां नूं भविख दी योजना बनाउण दी जरूरत है। एक बयान दे विच कहा कि करोना दा बुरा प्रभाव विछड़े परिवारां दा दर्द सरहदां नूं लगे ताले ते अर्थचारे दे विकास दा हवाला दिंदिआं सरकार ने वड्डा कदम चुकिआ है। And we've had to work through those issues, the implications of those issues. When this piece of work started out, there were specific sectors that were asking for pathways to residence. Over time, it emerged obviously that the resolution had to cut across all sectors. It's a big piece of policy work, and as the Prime Minister said, probably one of the biggest immigration policy decisions that will be made in our living memory. So it took time. Look. In terms of that, we acknowledge the difficulties that people have been through, but I think this morning they woke up to a pretty comprehensive resolution to some of the uncertainty that they have had and their employees have had. How many critical workers did we lose because you didn't fix this fast? Oh, look, it's hard to say. If I look at the number of temporary visa holders who left New Zealand in the last year compared to the previous year as the borders have closed, that has decreased. So while it was while some people have left, I think if you look at the magnitude of the people that we are giving the pathway to residence here, 165,000, an overwhelming majority of people now have a pathway to residence and therefore a pathway to permanent residence and a pathway to citizenship now here in New Zealand. Considering where they were in the previous months, I think that is a welcome change for them, and that's what we've been hearing so far. न्यूजीलैंड सरकार ने प्रवासी कामियां ते व्यापारिक अदारियां दे मौजूदा ते भविख दी आपसी सांझ नूं स्थाई बनाई रखण वाले कामियां दे लई इस स्कीम कढ़ी है। वन ऑफ रेजिडेंस वीजा स्कीम तहत सरकार ने 1,65,000 तक प्रवासियों नूं साल 2021 रेजिडेंट वीजा दे के पक्का करन दा फैसला कीता है। इस कैटेगरी दे विच 15,000 निर्माण कार्ज कामे, 12,000 उद्योगिक कामे, 5,000 सेहत ते बजुर्गों की देखभाल वाले, 9,000 मुढ़ले उद्योग वाले, 800 अध्यापक ते होर शामिल किए जाएंगे। As the Prime Minister said, one of the things that I have been riding them hardest on is if we make a commitment like this, then people aren't waiting long periods of time. I don't want to get into boring detail, but the current process is paper-based, so they've had some disruptions to the likes of processing when they go into Alert Level 4. This will all be online. We are, because of the broadness of the criteria, some of those checks now will be relatively simple. We will keep the rigour in the checks. There'll be health checks and New Zealand police checks done, as people would expect to be done. इसलिए योग होने दे लई सरकार दे वल्लों तय शर्तां भी पूरियां करनियां होणगियां। सुचारू अर्जी प्रक्रिया दे विच सेहत, पुलिस ते सुरक्षा मापदंड पूरे करने लाजमी होणगे। एक साल दे अंदर बहुतियां अर्जियां दा फैसला आवेगा। इमीग्रेशन मंत्री ने साल 2021 रेजिडेंट वीज़ा दा ऐलान करदिआं इस नूं आसान राह दस्सिआ है, जिस तहत 1,65,000 लोग पक्के हो सकदे ने। ते हुण पक्के होण संबंधी शर्तां भी जाणदे आ, तिन्हां दे विचों कोई इक नूं पूरा करना लाजमी होवेगा। न्यूजीलैंड रहिंदे नूं 3 साल जां ज़्यादा होने लाजमी ने, प्रति घंटा $27 जां इस तों वध कमा रहे होण, स्किल शॉर्टेज लिस्ट दे विच शामिल करदे होण, सेहत ते सिक्ख्या खेतर दे विच काम करदा होवे, निजी देखभाल खेतर दे नाल संबंधित, प्राइमरी उद्योग दे नाल संबंधित वर्कर लाजमी ने। इस वीज़ा वास्ते वह लोग भी योग होंगे। इतने नाजुक स्थिति दे लई कामे वजो 31 जुलाई 2022 तक घट्टो घट 6 महीने लई आउणगे। उन्हां दे परिवारक मैंबर स्कीम दे विच शामिल होंगे। वीज़ा धारक अपने पार्टनर जां छोटे बच्चों नूं अर्जी दे नाल शामिल कर सकते ने। ABP सौंचा जोश जज्बा जुनून।